फिर से दम भर गए। मुझे क्या करना है, मेरे पास का गाड़ी। अनुष्का शर्मा ने शादी कर ली तो मैं क्या करूं? अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रम्प ने अपने पत्नी के जन्मदिन पर हेलीकॉप्टर भेज दिया, पर मैं तो उसे उनकी बेटी समझता। तुम अरे शराब मैंने कब बोला था तुम्हें? मामा मैंने कब बोला था तुम्हें? हाँ 2 घंटा पहले मैंने तुम्हें मैसेज भेजा था और तुम अब आ रहे हो? कब आए तुम? क्या कर रहे थे तुम? शाह जी जब आपको मैसेज मिला तो हम अपने मिसेज के साथ अंडा पका रहा था। अंडे पका रहे थे। शाह सारे सोसाइटी के अंडे, सारे सोसाइटी की जान, मेरा मतलब सारे सोसाइटी की जान जहां ली जा रही है और तुम कह रहे हो कि मैं अंडे पका रहा था। जानते हो क्या हुआ? शाह जी चोरी हो गई, चोरी हो गई, चोरी। और तो रात को भी यहाँ पर चोरी हो गई। मेरा मतलब है बाजू के सोसाइटी में कल यहाँ पर भी चोरी हो गई। और उस चोर ने क्या लेकर गया पता है? शर्मा के घर से कल रात को 3 किलो शक्कर, आधा किलो बटाटे और 2 किलो कांदे चोरी हो गए। और तुम क्या कर रहे थे? सो रहे थे ना तुम? नहीं शाम, सोई नहीं था, हम जागा था, हम ड्यूटी करता शाम। फिर क्या कर रहे थे? हाँ मुंह उठा के कह रहे हो कि मैं सोया नहीं था। अब बताओ चोर को पकड़ा क्यों नहीं पकड़ा? बताओ। हाँ साहब जी हमने भी वो चोर को देखा, शर्मा के घर से वो चोरी करके भाग रहा था साहब। फिर क्या हुआ? जैसे वो आगे था हम उसके पीछे, वो आगे हम पीछे, आगे पीछे, वो आगे हम पीछे। हाँ चोर आगे तुम पीछे, आगे बताओ। हम बहुत नजदीक गया था उसके सामने, तो तुमने चोर को क्यों नहीं पकड़ा गधे? और एक सब्जी जब बहुत नजदीक गया हम उसको पकड़ने ही वाला था साहब। जैसे हम उसको पकड़ने लगा तो हमारा नजर हमारे घोड़े पे गया। हम घोड़े पे देखा तो 5 बजा था। और साहब जी 5 बजे हमारी ड्यूटी खत्म होता है ना साहब जी, हम वापस आ गए।